हाय गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं ब्लूटूथ स्पीकर रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ। तो इसमें ये प्रॉब्लम है कि इसका चार्जिंग जैक अंदर ही टूट चुका है, जिसमें हम इसे चार्ज करते हैं इसके। ठीक है, तो देखिए ये अंदर ही रह चुका है। ठीक है, ज़्यादा प्रेस करने की वजह से ये टूट चुका है। देखिए यहाँ पे जिससे हम इसे चार्ज करते हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में आपको मैं इसे रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इसे ऊपर वाले जाली को हम निकाल लें। तो सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने इसे ओपन कर लिया है। तो इसके नीचे 4 या 5 स्क्रू मिलेंगे आपको। तो देखिए यहाँ पे इस स्क्रू को मैं जल्दी से खोल लेता हूँ। ठीक है, तो मैं इसे जल्दी से खोल लेता हूँ। तो मैं इसे खोल लिया है। तो एक स्क्रू बचा है, उसे भी मैं खोल लेता हूँ। ये बैक साइड से ओपन होता है। ठीक है, इसको खोलने के बाद देखिए स्क्रू को आप साइड में कर लीजिए। अब इसे खोल लिया। अब इसे बैक साइड से ओपन होता है। ठीक है, तो ये ओपन हो चुका है। देखिए इसे पूरी तरीके से इसके प्रिंट टूट चुके हैं, जिससे हम इसके चार्जिंग जैक के। तो इस बोर्ड को हम बाहर निकालेंगे संभाल के। ठीक है, तो देखिए पूरी तरीके से इसके प्रिंट डैमेज हो चुके हैं। तो इसे मैं ऑन करके भी दिखाऊंगा, जिससे आपको पता चले स्पीकर वर्किंग कंडीशन में। सिर्फ इसके चार्जिंग जैक टूटने के कारण ये रिपेयर होने आए हैं। ठीक है, तो हम इसे रिपेयर करेंगे। इसका नया तो देखिए इसे तो इस तरह देखिए ऐसे मैग्नेट के ऊपर ये चिपक चुका है। देखिए ये चार्जिंग इस तरह का दिखता है आपको, जिससे हम इसे मोबाइल चार्जर की मदद से चार्ज करते हैं। इसका ये देखिए ये जैक है, ये पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। देखिए आपको सही से दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए पूरी तरह से ये डैमेज हो चुका है। इसकी जगह हम इसी तरह का जैक अब नहीं लगा सकते, क्योंकि इसके प्रिंट भी उकड़ चुके हैं। लगा सकते हैं, पर हम इसमें दूसरा माइक्रो यूएसबी पोर्ट लगाएंगे। तो अब आगे वीडियो में देखिएगा किस तरह से मैं इसे प्रिंट ट्रेस करता हूँ, इसे लगा लेता हूँ। तो हम इसके प्रिंट भी इसे देखेंगे। इसके प्रिंट भी डैमेज हो चुके हैं बुरी तरीके से, तो हम इसके प्रिंट भी हम बनाएंगे। ठीक है, तो इस तरह का देखिए आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलेगा 10 रुपये का मार्केट में, लोकल मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट शॉप में आपको ये 10 रुपये का मिल जाएगा आराम से। तो आपको ये ले लेना है। तो हमने इसे ले लिया है, इसे ही हम इसमें लगाने वाले हैं। ठीक है, इसके लगाने के फ़ायदे भी आपको काफ़ी अच्छे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसके पिन प्लस माइनस के पिन को ट्रेस करेंगे। इसमें टोटल 5 पिन होते हैं। ठीक है, देखिए टोटल आपको काउंट कर सकते हैं आप। टोटल इसके 5 प्रिंट होते हैं। देखिए ये उखड़ चुके हैं। इसमें सिर्फ पहली और 5वीं पिन ही हमारी प्लस माइनस होती है, बाकी की तीन लेग हमारी सिर्फ इसकी खाली पड़ी होती है, इसका कोई यूज़ नहीं होता। ठीक है, सिर्फ पहली और 5वीं पिन ही हमारी प्लस माइनस होती है। तो आप मीटर या कंटिन्यूटी टेस्टर ले सकते हैं। देखिए मल्टीमीटर या कंटिन्यू टेस्टर। देखिए मेरे पास कंटिन्यू टेस्टर है, तो मैं इसी से आपको पिन ट्रेस करना सिखाऊंगा। आप चाहे तो मल्टीमीटर भी ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए मैं कंटिन्यू टेस्टर ले लिया है। ये मैंने घर पे ही बनाया अपने हाथों से। ठीक है, होममेड। तो मैं इसे ट्रेस करना सिखाऊंगा आपको। तो देखिए, तो मैं सही से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए ये प्रोप्स ले लिए, देखिए कंटिन्यू टेस्टर की। और हम इसका पहले माइनस पॉइंट ट्रेस करेंगे, माइनस की। देखिए
ये इसका देखिए माइनस पॉइंट है। देखिए पूरी बॉडी से अटैच है, इसे ग्राउंड कहते हैं। बॉडी से अटैच, इसे ग्राउंड कहते हैं, यानी नेगेटिव। ठीक है, देखिए आप कहीं भी प्रोप्स लगाएंगे तो इसका कंटिन्यू टेस्टर जलने लगेगा। ठीक है, कंटिन्यू टेस्टर की लाइट जलने लगेगी। ठीक है, देखिए मैं कहीं से भी टच कर लेता हूँ तो कंटिन्यू टेस्टर की लाइट जलने लगेगी जहाँ पे इसका ग्राउंड मिलता है बॉडी पे। ठीक है, देखिए मैं इसे बटन पे भी प्रेस करूँगा तो मिल जाएगी। तो ये हमारा माइनस पॉइंट है। देखिए यहाँ पे थोड़े से आपको प्रिंट दिख रहे होंगे, थोड़ा सा देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाली लेग, फर्स्ट वाला पॉइंट देखिए, यहाँ ये हमारा माइनस का पॉइंट है। इसे हम ग्राउंड भी बोल सकते हैं आप। ठीक है, आप चाहे ग्राउंड कहीं से भी दे सकते हो, इसे ग्राउंड कहते हैं, माइनस पॉइंट यानी ग्राउंड। ठीक है, आप कहीं से भी दे सकते हो। माइनस पॉइंट हमें मिल चुका है, अब हम प्लस वाले पॉइंट को ट्रेस करेंगे। ठीक है, ये हमारा माइनस वाला पॉइंट हमें मिल चुका है। ठीक है, माइनस वाला पॉइंट पूरी बॉडी से आपका कनेक्ट होता है। ठीक है, इसलिए कंटिन्यू टेस्टर सारी जगह पे यहाँ पे लगाएंगे तो ये जलने लगेगा। ठीक है, तो हम प्लस वाला से ट्रेस करेंगे। देखिए यहाँ पे प्लस वाला लिखा होगा, देखिए यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे वाइट कलर का दिखा, ये वाला प्लस वाला पॉइंट है। देखिए ट्रैक होके नीचे आ रहा है। देखिए यहाँ पे इस स्विच के नीचे वाले पॉइंट पे जा रहा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ से होते हुए इसे डायोड पे जाएगा, डायोड से होकर आईसी तक, आईसी होगी तो एडिट जाएगा ट्रैक। ठीक है, देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस लगे है और आईसी लगी हुई है। ठीक है, तो ये हमारा पॉइंट देखिए, ये वाला पॉइंट हमारा माइनस है और ये वाला प्लस है, रेड वाला। ठीक है, आपको मैं दिखा दिया है ये वाला। तो इसे स्क्रैच करने के बाद ही हमारा प्लस वाले ट्रैक को हम यहाँ पर जोड़ सकते हैं। ठीक है, तो हम स्क्रैच कर लेंगे। ठीक है, ये हमारा प्लस वाला पॉइंट है। देखिए ट्रैक जा रहा है नीचे, हमारा प्लस वाला है और दूसरा वाला माइनस है हमारा, जो बॉडी से अटैच है पूरे बोर्ड के। देखिए तो स्क्रैच कर लेंगे हम इसे, प्लस वाले लेग को। ठीक है, आप किसी भी बोर्ड में इसी तरह मेथड से कर सकते हो, किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर में। ठीक है, उसे ट्रेस करना आपको आना चाहिए बस। देखिए यहाँ पे स्क्रैच करने के बाद यहाँ पे कॉपर की आपको ये परत दिखेगी। ठीक है, वहाँ पे हम इसको पर देखिए यहाँ से हम जोड़ सकते हैं वायर को। ठीक है, प्लस वाले वायर को। देखिए कंटिन्यूटी बोल रहा है, देखिए थोड़ा सा पॉइंट रह चुका है। देखिए प्लस का, देखिए यहाँ प्लस का पॉइंट रह चुका है, ये ग्राउंड से अटैच नहीं है, सिर्फ प्लस का ये पॉइंट है। देखिए तो ट्रैक जा रहा है। ठीक है, प्लस वाला आपको मिल चुका है देखिए, और माइनस का भी मुझे मिल चुका है। तो यहाँ पे हम इस पर माइक्रो यूएसबी पोर्ट के प्लस माइनस वायर लगाएंगे। ठीक है, प्लस पे प्लस और माइनस पे माइनस, तो इसके ऊपर शोल्डिंग कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ वाला, देखिए माइक्रो यूएसबी पॉइंट में एक रेड वायर है और एक वाइट वाला हमारा माइनस है और रेड वाला हमारा प्लस है। ठीक है, कहीं कहीं इसमें ब्लैक भी होता है, तो इसमें वाइट कलर का है माइनस। ठीक है, रेड वाला हमेशा हमारा पॉजिटिव ही होता है। तो देखिए इसके, देखिए बैक साइड में ऐसे होल कर लेंगे सोल्डिंग आयरन की मदद से। ठीक है, जिससे कि हम इस पर माइक्रो यूएसबी पोर्ट को लगा सके। ठीक है, इसके कवर पे बैक साइड पे जहाँ पे जैक लगता था, अब इसमें ये हम माइक्रो यूएसबी पोर्ट जैक लगाएंगे। ठीक है, तो इसे प्रेस करने के बाद यहाँ पे आराम से सेट आ जाएगा। सिर्फ इसको बोर्ड को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, इसमें बोर्ड भी हमें सेट कर लेना है। ठीक है, इसके ऊपर बोर्ड भी आ जाएगा। तो हम इस वायर को, एक्स्ट्रा वायर को हम छील लेंगे या कट कर लेंगे। ठीक है, इस तरह। ठीक है, तो मैं इसे कट कर लेता हूँ। तो मैं इसे कट कर लिया है।
मैंने एक्स्ट्रा वायर को कट कर लिया है, ठीक है। देखिए अब इस बोर्ड को हम इसके बोर्ड के ऊपर ये प्लस वाले ट्रैक पर हम लगाएंगे, ठीक है। माइनस पे वाइट वायर और रेड वायर हमारा प्लस पे, ठीक है, बोर्ड के ऊपर प्लस माइनस पे। तो देखिए यहाँ पे बोर्ड के, देखिए यहाँ पे किनारे बने होते हैं, इस किनारे के ऊपर आपको सेट कर लेना है बोर्ड, यहाँ पे लगा के देखना है जिससे कि ये चार्जिंग के जैक कोई दिक्कत ना करे, ठीक है। देखिए तो मैं इस वायर को छील लेता हूँ, थोड़ा एक्स्ट्रा वायर है तो कट कर लिए, ठीक है। तुमने देखिए वायर को छील लिया जिससे कि आपको टाइम वेस्ट ना हो, और इसकी सोल्डिंग भी कर ली है। तो हम देखिए इस बोर्ड के ऊपर इस प्लस माइनस वाले वायर को लगाएंगे, ठीक है, इसके प्रिंट के ऊपर। तो हम पहले इस थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है लगाने में, क्योंकि वो, ठीक है, तो हम अच्छी तरीके से इसे लगाएंगे, प्लस पे प्लस और माइनस के माइनस। देखिए तो देखिए यहाँ पे हम लगाएंगे, थोड़ा पेस्ट भी लाएंगे, शोल्डरिंग पेस्ट। तो इसके ऊपर लगाएंगे हम वायर को, देखिए पहले प्लस वाले वायर को लगाएंगे, ठीक है। देखिए आपको सही से दिखे, तो मैं इसे जल्दी से लगा लेता हूँ। शोल्ड कर लेता हूँ, देखिए प्लस वाले वायर पे अच्छे तरीके से मैं इसे लगा लेता हूँ, जिससे कि बाद में हटे ना वायर। तो रेड वायर को मैंने कनेक्ट कर लिया है, अब इसे माइनस वाले वायर को कर लेता हूँ, ठीक है। वाइट कलर का वायर माइनस का, तो इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। तो इसे कनेक्ट कर लेता हूँ जल्दी से। देखिए तो मैंने कनेक्ट कर लिया है माइनस वाले वायर को माइक्रो यूएसबी पोर्ट के, ठीक है। देखिए रेड वाला वायर इसे पिन के ऊपर मैंने लगा लिया है, ठीक है। पहले और पाँचवीं पिन पे हमने प्लस वाले वायर्स लगा दिए, प्लस माइनस के वायर। देखिए सही से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, देखिए। तो इसे चार्ज लगा के भी देखेंगे कि चार्ज हो रहे हैं नहीं। देखिए बोर्ड से स्विच को ऑन कर लेता हूँ, देखिए ऑन हो चुका है, ठीक है। देखिए रेड कलर की लाइट आपको इंडिकेट होती हुई दिख रही होगी, तो ये चार्ज हो रहा है स्पीकर, ठीक है। तो ये देखिए बंद हो चुकी है। तो ये देखिए हमारा देखिए बैटरी का वायर देखिए ब्लैक कलर का वायर निकल चुका है माइनस का। देखिए इसे लगाने पर बैटरी चार्ज हो रही है, देखिए, ठीक है। तो ये वायर टूट चुका है, तो इसे हम सोल्डिंग कर लेंगे जल्दी से, ठीक है। इस पर बैटरी कनेक्ट होने पर भी इसे इंडिकेट होता है, इसे नहीं लगाने पर ये इंडिकेट नहीं हो रही होगी बैटरी चार्ज, ठीक है। तो देखिए इसे ऊपर सोल्डिंग कर लेता हूँ जल्दी से। तो देखिए यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर लिया है।
फिर से मैं इसे लगा लेता हूँ। देखिए चार्ज हो रहा है, देखिए प्रॉपर तरीके से, कोई मैंने कुछ नहीं किया, सिंपल तरीके से मैं आपको प्रिंट ट्रेस करना सिखाया प्लस माइनस के, जिससे कि सारे प्रिंट आपको किसी भी आप स्पीकर के सारे प्रिंट टूट जाए तो आप इस तरह इसे लगा सकते हो, ठीक है, प्रिंट ट्रेस करके। तो ब्लूटूथ स्पीकर ऑन भी अच्छी तरीके से हो रहा है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सीरीज को बोर्ड को आपको पैक करने की बारी है, ठीक है, स्पीकर को। तो देखिए ये अच्छी तरीके से काम कर रहा है, देखिए चार्जिंग। अब इस बोर्ड को हम यहाँ पे सेट करेंगे, ठीक है, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो देखिए यहाँ पे थोड़े से कॉर्नर पे 2 किनारे बने होते हैं, यहाँ पे हमको इस तरह इसके ऊपर डाल लेना है। तो यहाँ पे इसे अच्छी तरह से पैक कर लेना है, ठीक है। इसके भी यहाँ पे बटन है वॉल्यूम के, बाउस के और इसके। तो इस बोर्ड को यहाँ पे इसे सेट कर लेंगे, ठीक है, जिससे ये सारे बटन अच्छी तरह से काम करें, प्रेस हो जाए, ठीक है। इस बोर्ड को यहाँ पे सेट कर लेंगे। यहाँ पर भी कॉर्नर पे भी किनारे बने हुए हैं, जिससे कि आपको बोर्ड मतलब सेट करते हुए आसानी हो, ठीक है। सारे बटन आपको देखिए प्रेस हो रहे हैं अच्छी तरीके से। तो देखिए थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी कसने में, तो मैंने देखिए यहाँ पे ब्लेड से इसको देखिए यहाँ पे प्लेन कर लिया है। चार्जिंग वाले पॉइंट को देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा शायद आपको, कि ब्लेड से मैंने वैसे प्लेन कर लिया है माइक्रो यूएसबी पोर्ट के, जिससे कि थोड़ी दिक्कत हो रही थी बोर्ड कसने में। देखिए वायर भी टूट चुका है इसका माइक्रो यूएसबी पोर्ट का, तो मैंने यहाँ पे सोल्डिंग कर लूँगा जल्दी से, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये छोटी छोटी आपको ये मैंने आपको ये बताई है, जिससे कि बोर्ड करते वक्त आपको पैक करते वक्त इस तरह की छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है, बातों का ध्यान रखना है, ठीक है, सारी बातों का। तो मैं जल्दी से इसको सोल्डिंग कर लूँगा इस वायर को। तो मैंने सेट कर लिया है, देखिए अब कोई दिक्कत नहीं हो रही है बोर्ड सेट करने पर, ठीक है। तो मैं इस चार्जिंग वाले देखिए माइक्रो यूएसबी पोर्ट के नीचे वाले इसमें पे मैंने ब्लेड से थोड़ा सा इसका प्लास्टिक निकाल लिया था, थोड़ी अड़ रहा था ये बोर्ड लगाने पर भी, तो आपको भी इस तरह देख कर ही लगा लेना है, ठीक है। थोड़ी सी बोर्ड आपको सेट करते वक्त दिक्कत हो सकती है, यही आपको ये देखिए सारे कनेक्शन होने के बाद आपको पैक करने पर भी ध्यान देना है कैसे वो, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोर्ड अच्छी तरीके से सेट आ चुका है, देखिए पीछे से भी आपको देखना है, आगे से भी देखना है अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे हम इसे सेट करेंगे, देखिए फ्रंट वाली साइड पर भी। देखिए यहाँ पे मैंने देखिए बटन वाले पोर्शन पे भी अच्छी तरीके से काम कर रहा है, देखिए यहाँ पे बटन में अच्छी तरीके से सारे बटन काम करने चाहिए प्लास्टिक वाले ऊपर। तो देखिए यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से सेट कर लिया, देखिए सारे बटन प्रेस अच्छी तरीके से हो रहे हैं। तो वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लिया जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। देखिए इसे सारे स्क्रू हम लगा देंगे और उसके ऊपर की जाली भी लगा लेंगे। स्क्रू कसना कोई आपको सबको पता है, तो मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लिया जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। फिर भी आपको इसको मैं चेक करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। इसके ऊपर की जाली भी लगा लेंगे, देखिए इसके ऊपर का इसे ढक्कन भी बोल सकते हो आप। देखिए अब इसे हम इसे उसके ऊपर चार्ज लगा रही है देखता हूँ, ठीक है। चार्ज हो रहा है, देखिए स्पीकर रेड कलर की लाइट इंडिकेट हो गई, दिख रही होगी। सिर्फ 10 रुपये में मैंने इसे रिपेयर करके दिखाया है आपको, ठीक है। अच्छी तरह से वर्किंग कर रहा है। तो आपको आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस आपकी तरफ जल्दी से पहुँचे। और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों पे और फैमिली मेम्बर में भी इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए। हमारे